देखिए हेता बेसिकली गाय हों चाहे बुल हों सभी को पालती है। टोटल गौवंश 750 से अब ऊपर हो गया है, जिसमें लगभग 250 से ऊपर बुल्स हैं। तो जो एलिट बुल्स होते हैं, मतलब जिनकी मदर मिल्किंग बहुत अच्छी होती है, उनको हम छांट लेते हैं और उनको फिर हम आगे पूरा ब्रीडिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो बुल्स हैं बेसिकली सेम ब्रीड कैरेक्टरिस्टिक्स है, जैसे गिर में होती है वैसे एक बुल में होती है। एक चीज़ का और ध्यान बुल में हमें रखना पड़ता है कि बुल थोड़ा मैनली लगना चाहिए। बुल की जो कैरेक्टरिस्टिक है उसमें वो ऐसा ना लगे कि वो काऊ की तरह दिख रहा है। कई बार मैंने देखा है बहुत जगह कि वो बुल है लेकिन वो बुल दिख भी नहीं रहा है, उसका जो आउटलुक है वो एक फेमिनिन है। तो ये थोड़ा सा चीज़ ज़रूर ध्यान रखें जब आप एक बुल सेलेक्ट करते हैं कि इट शुड लुक मैस्कुलिन एंड मेल, सो बेसिकली यू विल हैव बेटर जीन कैरेक्टर्स।